तो ये उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट रेफ्रिजरेटर है जिनकी सिंगल फैमिली है और जिनके यहाँ लोग ज़्यादा है। फॉर एग्जांपल अगर आपके यहाँ 4 या 5 एडल्ट्स हैं या 6 एडल्ट्स हैं तो उनके लिए ये बड़ा अच्छा रेफ्रिजरेटर है, या आपके यहाँ 3 बड़े 3 छोटे लोग हैं तो भी ये आपके लिए बहुत अच्छा रेफ्रिजरेटर है। आप स्टोर ज़्यादा कर सकते हैं, और अगर आप वेजिटेरियन हैं तो ये आपके लिए ऐड ऑन है, क्योंकि यूजुअली हमारे इसमें क्या होता है ना, फ्रीज़र कम यूज़ होता है। मतलब मैं भी एक वेजिटेरियन हूँ इसलिए मैं बता रहा हूँ कि हमारे यहाँ फ्रीज़र कम यूज़ होता है कंपैरेटिवली। तो अगर आप जैसा अंदर देखेंगे तो इसमें फ्रीज़र की साइज़ यूजुअली सिंगल डोर में छोटी हो जाती है, तो हमको उसका बेनिफिट मिलता है।